ग्रीस लगे हाथ पर सपने चमकते, दिन भर काम करे रात को भी जगते। इंजन की आवाज उसका गाना बन जाए, टूटी हुई चीज को नया जैसा बना जाए। गर्मी हो या सर्दी रुकता नहीं काम, हर नट बोल्ट में लिखा उसका नाम। पसीने की बूंदे उसकी पहचान, मेहनत ही उसका असली ईमान। लोग बोलते छोटा पर काम बड़ा होता, हर गाड़ी के पीछे एक मैकेनिक खड़ा होता।